इस तरीके का घाट पूरे अयोध्या से लेकर गुप्तार घाट तक बनाया जाना है, जिसका कंस्ट्रक्शन चल रहा है। समोसा खा के कैसा लगा? समोसा बहुत अच्छा था और जलेबी दही जलेबी की बहुत अच्छी है। दही जलेबी भी ट्राई किया? कभी आते हैं तो ज़रूर ट्राई करें।
जाता है नदी में।
अभी हम पहुंच चुके हैं मौर्य अनुष्ठान, जहाँ हम लोग खाएंगे दही जलेबी और समोसा।